आलू टिक्की बनाने के लिए हमने लिए हैं बॉइल्ड आलू। इसमें हमने चॉप्ड धनिया, गार्लिक, जो धनिया, कोरिएंडर, गार्लिक, अदरक का पेस्ट वो सब डाल लिया है। इसे हम मिक्स करेंगे। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हमने टिक्की मसाला लिया है। टिक्की मसाले में हमने डाला है रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, धनिया पाउडर, कसूरी मेथी, चाट मसाला, आमचूर और हल्का सा गरम मसाला। अब हम इन्हें डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमने डाल लिया है। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और हमें चाहिए रिफाइंड। अब हम इन्हें अच्छे से हाथ से मिक्स करेंगे। देखिए हमारा मसाला रेडी है। अब हम इसके गोले बना बना के टिक्की बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए हमारा रेडी है। हाथों पे रिफाइंड लगा के हल्के से चिकने हाथ करके अब हम इसकी बोल बनाएंगे। इस तरह से अब हम अपनी टिक्की बना के रेडी कर लेंगे सारी। देखिए हमारी टिक्की रेडी है। अब हम इनसे फ्राई करेंगे। हम अब इन सभी टिक्की को अच्छे से फ्राई करेंगे जिससे हमारी टिक्की एकदम क्रिस्पी हो जाएगी। हमारा रिफाइंड अच्छे से गर्म हो गया। अब हम इसमें अपनी टिक्की को फ्राई करेंगे। हमारी टिक्की रेडी है। लाल चटनी, दही और हरी चटनी इसके साथ हम सर्व करेंगे। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इसे अपनी फैमिली, फ्रेंड सबके साथ ट्राई कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।